नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम आए हैं खुशी टेपन गोट फार्म। अपना फार्म है अजमेर से 10 किलोमीटर दूरी पे पुष्कर नागौर हाईवे पे खुशी टेपन गोट फार्म। आज आपको दिखाने जा रहे हैं शिरोही के मेल कस्सी बकरे हैं। 50 किलो 60 किलो का एवरेज के सब कस्सी बकरे हैं। ये बकरे हैं 20-25 बकरे अभी अपने पास। इसके पहले मैं आपको बताता हूँ, मेरे चैनल पर नहीं हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। नाइस क्वालिटी वाले बकरे हैं, सब कस्से बकरे हैं। जिस भाई को भी चाहिए वीडियो पे नंबर प्लेस हो रहे हैं, उस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। ये एक सोजत का, बाकी सब शिरोही के।